एक इंसान जैसा बंदर हल चलाकर घर लाए, हल खाए, गरीबों को खिलाए और गुठलियां बचाए। उन गुठलियों से उसने खेत में पेड़ लगाए। कुछ समय में खेत फलदार बागान बन गया। बंदर ने फल बेचे और खुश हुआ। लेकिन एक दिन पुलिस जेसीबी लेकर आई और पूरा बागान तोड़ दिया। बंदर रोया, लोग हंसे, फिर भी वो रुका नहीं। नर्सरी से नए पौधे लाया, फिर से लगाए, पानी दिया। कुछ वक्त बाद खेत फिर हरा हो गया। बंदर मुस्कुराया, क्योंकि जो हार मान ले वही हारता है। वीडियो